क्या यामाहा फैसिनो का एग्जॉस्ट नोट एक्टिवा से अच्छी है या फिर एक्टिवा से घटिया है? इस सवाल का जवाब निकालना ही पड़ेगा। आ जाओ देखते हैं क्या होता है। आ गए मेरी मौत का तमाशा देखने। अब मुझे लटका देंगे, जुबान ऐसी बाहर आएगी, आंखें बाहर आएगी, थोड़ी देर लटकता रहूंगा, फिर ये मेरा भाई मुझे नीचे उतार देगा, फिर आप चर्चा करते घर चले जाओगे, खाना खाओगे, सो जाओगे। ये लगाए चाबी और इग्निशन को किया ऑन और सेल्फ पकड़ा और ये किया स्टार्ट। देखा आपने कितना बढ़िया साउंड है। तू चीज बड़ी है मस्त मस्त, तू चीज बड़ी है मस्त। नहीं लेकिन मैं ये सब इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं पागल हूँ, मैं पागल हूँ, हाँ आपने सही सुना है, क्योंकि मैं पागल हूँ, मैं पागल हूँ। तो इसको देखने के बाद भी एक्टिवा का साउंड इससे अच्छी है? नहीं। ऑफ कोर्स नॉट। तो पता चल गया ना कि एक्टिवा का साउंड अच्छी है। ए चुप है, ये क्या बात करता है यार। तो पता चल गया ना कि फैसिनो का साउंड अच्छी है। तो वीडियो अच्छी लगी तो हाँ ये कर लो पहले। लाइक दबा देना, नहीं तो जो अच्छा लगे वो करना, ठीक है। गुड बाय। क्या भोसड़ी के